ये आ गया ये आ गया। क्या हो रहा है? बारिश हो रही है? भागो बारिश होता चलिए चावल बन छुट्टी चावल अस्सलाम वालेकुम। मैं जहांगीर सुन रहे यूट्यूब चैनल देसी बाबू। बारिश थी पे मौसम तो मज़ेदार बड़ा बनाई आया कर वीडियो बनाऊँ छत है, लेकिन जिम्मे मैं उते आया बारिश रुक गई है, मौसम अच्छा है। उसके बाद मौसम में तो धूप ही नहीं खिलाई तब खेलें। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेसो ताकि नवे नवे वीडियो मिल जाए हमें। फेसबुक इंस्टा लोग फॉलो करे सो देसी। देखो लोकेशन अच्छी है, छत है घर में, छत में होली ये हम धूप निकल आई है। ये मैं उठे आया मैं 12 बजे बादल ने बारिश आनी पई है, मैं उठे आया तो धूप निकल आई है। सब खड़े लेकिन छती मोबाइल का बारिश चली पई है, किन छती पकड़ी हुई है। ये औरंगजेब बारिश में मेरे साथ खड़ा है। बारिश हो रही है, जोर की हो रही है, हल्की हो रही है, हल्की हल्की हो रही है, हल्की हल्की बारिश चली पई। क्या हो रहा है? बारिश हो रही है? भागो बारिश होता चलिए चावल बन छुट्टी चावल मुन्यो औरंगजेब ले जैसे बारिश में भाग रही हो। बारिश में औरंगजेब खेत ये आ गया ये आ गया। कहाँ भाग रहे हो? बारिश में मज़ा गिंदा करें, हल्की की बारिश बेहतरीन बारिश नहीं पी है, मौसम अच्छा, हवा चिकनी ठंडी ठंडी।